सर्दियों का मौसम आ गया और बच्चों में दिक्कत आ रही है कोल्ड की, कफ की। बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा थोड़ा कंसर्न का टाइम हो जाता है, क्योंकि कोल्ड कफ अगर बहुत लंबा बना रहे तो बहुत ज़्यादा तकलीफदेह हो सकता है। आज मैं आपको इस चीज़ के ऊपर पूरी जानकारी दूंगी। सबसे पहले बात करेंगे हम कफ के ऊपर। 5 साल से छोटे बच्चों में जब भी कफ होगा, खांसी की दिक्कत हो, तो उनके लिए आपने एक स्पेशल होम रेमेडी जो है वो घर पे करनी है। थोड़ा सा गाय का घी ले लीजिए। गाय के घी में आप थोड़ा सा नमक, उसको और ज़्यादा थोड़ा सा रिफाइंड कर दीजिए। चाहे उसका पाउडर बना लीजिए मिक्सी में, या आप उसको किसी चीज़ के साथ पीस लीजिए। और गाय का घी गर्म कीजिए और उसमें वो नमक जो है वो उसको ऐड कर दीजिए। और गर्म गाय के घी के साथ छोटे बच्चे की सामने फ्रंट की चेस्ट की हल्के हल्के हाथ से रात के टाइम में, जब आपने सोना है तब रात के टाइम में बच्चे की छाती की अच्छे से मालिश कर दीजिए। और उसकी अपर बैक पूरी तरह से उसको मालिश करके उसके बाद उसको इनर या वार्मर्स आप पहना दीजिए। अगर आप 3-4 दिन लगातार करते रहेंगे, करना रात के समय ही है, क्योंकि रात का समय ऐसे होता है उस टाइम पे बात और कफ दोनों एग्रावेट होते हैं। तो जब भी बच्चों को खांसी होगी, वो ज़्यादा खांसी का टाइम रात का ही होता है, इसलिए आपने लंग्स को, चेस्ट को रात के टाइम में अच्छे से वार्म कर देना है।